हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर जिसका नाम है साकिब मेडिसिन। और दोस्तों मैं आपका दोस्त साकिब अली आज आपके लिए एक और मेडिसिन लेकर आया हूं जिसे हम जानते हैं टस्क DS सिरप के नाम से। दोस्तों मैं आपको इस सिरप के सारी जानकारी दूंगा, तो आप वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं जिससे आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से मिलती रहे, क्योंकि दोस्तों हम ऐसे ही मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं। चलिए दोस्तों बिना देरी करे वीडियो को आप शुरू करते हैं। दोस्तों टस्क DX सिरप आपको बहुत ही आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। इसे जो कंपनी बनाती है वो है ब्लू क्रॉस लैबोरेटरीज लिमिटेड। इसकी बेसिक बातें जाने तो ये 100 ml का एक सिरप होता है जिसकी MRP 96 रुपये होती है। दोस्तों अब जानते हैं इसके अंदर क्या कंपोजिशन है। तो दोस्तों इसके अंदर फिनाल्फेराइन, क्लोरोफेनामाइन, मेलेट और डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन होता है। दोस्तों अब जानते हैं इसके बेनिफिट के बारे में। तो दोस्तों इस सिरप को हम ड्राई कफ होने पर इस्तेमाल करते हैं। ड्राई कफ मतलब सूखी खांसी होने पर। दोस्तों सूखी खांसी में इसका बहुत ही बढ़िया रिजल्ट होता है। दोस्तों सूखी खांसी की वजह से गले में इन्फेक्शन हो जाता है, या फिर छींकें आने लगती है, या फिर आँखों से पानी आने लगता है और खांसी की वजह से सांस लेने में भी दिक्कत होती है। तो ऐसी कंडीशन में हम टस्क सिरप को इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों टस्क सिरप का ड्राई कफ में बहुत अच्छा रिजल्ट है। दोस्तों सिर्फ 2 से 3 दिन इस्तेमाल करने से आपकी खांसी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो दोस्तों ये था इसके बेनिफिट। अब जानेंगे इसे कैसे यूज़ करना है। तो दोस्तों बड़े इसे 5 ml दिन में 2 बार ले सकते हैं, और अगर खांसी ज़्यादा है तो दिन में 3 बार ले सकते हैं, सुबह दोपहर शाम खाना खाने के बाद। और बच्चे इसे 1 चम्मच दिन में 3 बार ले सकते हैं। दोस्तों हम जो आपको जानकारी देते हैं ये सिर्फ नॉलेज के लिए हैं। कृपया करके हमारी वीडियो को देख के किसी भी मेडिसिन का उपयोग न करें, क्योंकि इसके कई सारे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। किसी भी मेडिसिन को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर के सलाह ज़रूर लें। और दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि हमें हर मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट भी पता होने चाहिए। दोस्तों अब जानते हैं किन लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं करना है। तो दोस्तों जो लोग अल्कोहल यानी शराब का सेवन करते हैं वो इसका इस्तेमाल बिना डॉक्टर की सलाह के ना करें। गर्भवती महिलाएं इसका इस्तेमाल बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। लीवर पेशेंट बिना डॉक्टर की सलाह के इसका इस्तेमाल नहीं करें। लेने से पहले एक बार इसकी एक्सपायरी ज़रूर चेक कर लीजिए और इसे ओवरडोज में ना लें। दोस्तों अब जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों इसे लेने से आपको मतली हो सकती है, आपको उल्टी हो सकती है, आपके सर में दर्द हो सकता है। अगर इसमें से कुछ भी होता है समझ लीजिए सिर्फ आपको सूट नहीं कर रहा, आप इसका इस्तेमाल नहीं करें। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी टस्क DX सिरप के बारे में। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।